Hello and good afternoon, everybody. Welcome to the session. Good afternoon, Hemlata, Dharampal, Dinkar, Samina, Saddam, Khesar, Lavanya, everybody. Good morning. Good afternoon, Neha. Very good afternoon, everybody. Welcome to the session. So quickly join me. Good afternoon, Tanuj. Good afternoon, Divya. Very welcome. Glad to see you all here in the class. So please do join me quickly. Jaldi jaldi se join kare mujhe. And bataye that you all are here in the class. Good afternoon, Veena. Good morning, Kaushik, Nehar, Rashmi, everybody on YouTube as well as on app. I welcome you all to the class where we will be discussing about the online methods of teaching. And aaj ke session mein again hum unit 1 ko deal karenge. We will be talking about teaching aptitude and we will talk about the online methods of teaching. ठीक है, one of the very important topic of paper 1 teaching aptitude बहुत important है and also recent. Now अगर मैं online methods of teaching की बात करूँ तो ये ना सिर्फ आपको teaching aptitude में help करेगा but also the स्वयं प्रभा will help you in higher education unit as well. So ये आपको higher education की unit में भी help करने वाला है ये class as well as for teaching aptitude. So paper 1 के लिए काफी important है this particular class. ठीक है, so please keep joining me quickly and do let me know that the VVP is fine and then we will start our session. मुझे बताते जाएं कि आप मुझे देख पा रहे हैं, आप मुझे सुन पा रहे हैं और PPT is absolutely fine. Okay, results we are toshit in this particular week only. इसी week में results आने की chances हैं, so let's see. कि when it will be out, definitely I'll let you know about the results, कि when examination results are out, ठीक है? Yes, good afternoon everybody, very welcome to the class and don't worry about the results, we will surely soon and सबसे पहले हम ही आपको notify करेंगे आपके results के बारे में, so उसके लिए आपको करना ये है कि YouTube channel हमारा subscribe कर लें, so that जैसे ही हमारी वीडियो आए आपको उसके बारे में नोटिफिकेशन मिल जाए एंड नोटिफिकेशन के लिए प्लीज डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन एज वेल. तो बेल आइकन को भी प्रेस करें, भूले नहीं बेल आइकन को प्रेस करना बिकॉज इट इज इम्पॉर्टेंट ताकि आपको सारे के सारे नोटिफिकेशन मिल जाए. प्लीज लाइक द सेशन एंड प्लीज शेयर द सेशन एज वेल विथ योर फ्रेंड्स सो दैट वो भी हमें ज्वाइन कर सकें जल्द से बिकॉज दिस इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास. ठीक है, target 21 December. No, we are here targeting for the upcoming examination. So अब examination 2020 में होता है या examination 21 में होता है, June batch या January में होता है, February में होता है, जब भी exam होगा we are targeting that and we'll make sure that we complete the syllabus till your examination. एग्जाम्स पोस्टपोन होंगे नहीं होंगे उसके बारे में हमें नोटिफिकेशन का वेट करना होगा. वी कांट टेल यू अबाउट द एग्जाम पोस्टपोनमेंट अंटिल एंड अनलेस समथिंग इज बीइंग नोटिफाइड फ्रॉम देयर. ठीक है, व्हाट अबाउट कट ऑफ एंड एवरीथिंग, लेट द रिजल्ट्स कम एंड देन वी विल बी नोटिफाइंग अबाउट एवरीथिंग. दिस इज नॉट 21 जून बट ऑब्वियसली फॉर द नेक्स्ट एग्जामिनेशन. ठीक है, जो भी नेक्स्ट एग्जामिनेशन होगा एज यू नो जो दिसंबर में एग्जाम होने वाला है दैट विल श्योरली हैपन इन जनवरी फेब्रवरी या दिसंबर में ही हो जाए. सो वी आर टारगेटिंग अबाउट ऑन दैट ओनली. सो आई कैन सी मेनी ऑफ यू हैव जॉइन मी, वेरी गुड आफ्टरनून, वेरी वेलकम. The classes timing, many of you join and many of you then ask for classes time. So students, the class time is Monday to Friday 12 PM. This is the free class that we are having and this is. ठीक है, मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है और 12 बजे होती है, ये फ्री क्लास होती है एंड अदरवाइज वी हैव पेड क्लासेस एज वेल जो ग्रेड अप के ऐप पे एक्सक्लूसिवली होती है एंड उसके लिए आपको ज्वाइन करना होगा, डाउनलोड करना होगा ग्रेड अप ऐप एंड आपको सुपर के लिए सब्सक्राइब करना होगा. ठीक है, सो गो टू ग्रेड अप ऐप एंड चेक आउट फॉर ऑल द डिटेल्स. ठीक है, नाउ आई कैन सी मेनी ऑफ द स्टूडेंट्स हैव जॉइंड, वेरी वेलकम, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द सेशन. ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल वील टॉक कि आज के सेशन में हम क्या करेंगे. तो आज के सेशन में हम ऑनलाइन मेथड्स ऑफ टीचिंग के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं. ऑनलाइन मेथड्स ऑफ टीचिंग जो कि आपके सिलेबस में दिया है, मूक्स, स्वयं
एंड स्वयं प्रभा. सो हम ये तीन चीजें आज के क्लास में डिस्कस करेंगे, स्वयं, स्वयं प्रभा एंड MOOCs इन डिटेल. एंड आई कैन अश्योर कि आज के क्लास अटेंड करने के बाद जो मेन है स्वयं में, जो 9 कोऑर्डिनेटर्स हैं उनके नाम आपको याद हो जाएंगे. जैसे कल मैंने आपको ब्लूम्स टैक्सोनॉमी याद कराया था, आज के सेशन में मैं 9 कोऑर्डिनेटर्स ऑफ स्वयं को लर्न कराऊंगी आपके, होपफुली. ठीक है, सो लेट्स गेट स्टार्टेड एंड लेट्स टॉक अबाउट MOOC, स्वयं एंड स्वयं प्रभा विदाउट एनी फर्दर वेस्टेज ऑफ टाइम. ओके स्टूडेंट्स, सो सबसे पहले हम MOOCs की बात करेंगे, विच इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट टॉपिक ऑफ हायर एजुकेशन एज वेल एज योर टीचिंग एप्टीट्यूड. MOOCs क्या होता है? सो MOOC का मतलब है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स. तो MOOCs क्या है? MOOCs है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स. मैसिव मीन्स हियर मोर देन 1 लाख स्टूडेंट्स कैन स्टडी. ठीक से यहाँ, ठीक है, यहाँ पे 1 लाख से भी ज्यादा बच्चे पढ़ सकते हैं. अब इसका मतलब क्या है? कहने का मतलब 1 लाख से ज्यादा पढ़ सकते हैं मीन्स ये मैसिव है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक ट्रेडिशनल क्लासरूम की बात करते हैं. सो एक नॉर्मल क्लासरूम में एक टाइम पे कितने बच्चे पढ़ सकते हैं? 100, 200, 500. अगर ऑडिटोरियम में हम पढ़ा रहे हैं तो ऑडिटोरियम हो गया, 500 बच्चे आप एक बार में बैठा के पढ़ा लोगे. और मैं बोल सकती हूँ कि मैं, और बहुत बड़ा ऑडिटोरियम है, 1000 लोगों को बैठा के मैंने एक बार में पढ़ा लिया. ठीक है, लेकिन मैसिव में यहाँ पर कोई भी लिमिटेशन नहीं होती है. यहाँ पर आप लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को, एन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को एक साथ पढ़ा सकते हो एक बार में. ये पॉसिबल होता है MOOCs के अंदर, इसलिए हम MOOCs को मैसिव बोलते हैं. मैसिव मतलब एनी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कैन स्टडी एट अ सिंगल टाइम इन MOOCs. ठीक है, नेक्स्ट MOOCs में ओ का मतलब है ओपन. ओपन मतलब ये खुला है, ये हर किसी के लिए खुला हुआ है. कोई भी कहीं से भी एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड MOOCs में रजिस्टर कर सकता है खुद को. यस, अगला है ये ऑनलाइन होता है, ये एंटायरली इंटरनेट के ऊपर आपको एजुकेशन दी जाती है. एंड MOOCs के अंदर आपको मिलता क्या है? कोर्स मिलता है. ठीक है, लाइक यू गेट कोर्सेज अंडर कॉलेज, जैसे आपको कोर्सेज मिलते हैं कॉलेज के अंदर, उसी तरह से आपको MOOCs के अंदर भी कोर्सेज मिलते हैं. सो MOOCs का फुल फॉर्म या ये जो नाम है MOOCs, इसका मतलब है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स. ये एक कोर्स है ऑनलाइन जो इंटरनेट पे दिया जाता है, जो सबके लिए ओपन है, कोई भी कहीं से भी रजिस्टर कर सकता है. एंड ये इसमें मैसिव नंबर ऑफ स्टूडेंट्स एक साथ पढ़ सकते हैं, देयरफॉर इसको हम MOOCs नाम से जानते हैं, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स. इसका, इस नाम को दिया किसने था? इस नाम को दिया है डेव कॉर्मियर ने. रिमेंबर हिज नेम, ये MOOCs का नाम दिया किसने है? इट इज गिवन बाय डेव कॉर्मियर. सो आई होप अब सबको MOOCs क्लियर हो गया है कि MOOCs क्या होता है. MOOCs है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स, दैट इज यहाँ पर ऑनलाइन आपको एजुकेशन मिलती है, ऑनलाइन कोर्सेज मिलते हैं जो हर किसी के लिए खुले हुए हैं. एंड एक बार में अराउंड लाख्स ऑफ स्टूडेंट्स कैन स्टडी इन अ सिंगल टाइम. ठीक है, यस. सो MOOC स्टैंड्स फॉर ओपन ऑनलाइन कोर्स, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स. एंड दिस हैव बिकम अ फेमस एवेन्यू फॉर डाइवर्स लर्नर्स. ये एक फेमस एवेन्यू बन गया है डाइवर्स लर्नर्स के लिए. डाइवर्स लर्नर्स मतलब, एज यू नो, लर्नर्स एक प्रकार के नहीं होते हैं. वी हैव डिस्कस्ड इंडिविजुअल डिफरेंस इन आर क्लासेस. इंडिविजुअल डिफरेंस क्या होता है? व्यक्तिगत अंतर होता है. बच्चे अलग अलग तरह के होते हैं, एक प्रकार के लर्नर नहीं होते. लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं लर्न करना चाहूँ, मेरा बैकग्राउंड, मेरा हर चीज़ डिफरेंट है. हो सकता है कोई बच्चा जिसने किसी वजह से अपने फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से अपनी एजुकेशन को छोड़ दिया हो एंड अब वो कंटिन्यू करना चाहता है. अनदर काइंड ऑफ स्टूडेंट है कि वो अपनी जॉब के साथ साथ पढ़ाई कंटिन्यू करना चाहता है. थर्ड हो सकता है वो अपने हाउस होल्ड के साथ अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करना चाहता है. तो देर आर डाइवर्स स्टूडेंट्स, डाइवर्स लर्नर, विभिन्न प्रकार के लर्नर्स होते हैं. एंड दिस इज वन ऑफ द फेमस स्पॉट फॉर द डाइवर्स लर्नर्स. इन सारे प्रकार के बच्चों के लिए बहुत फेमस स्कोप बन गया है, फेमस स्पॉट बन गया है. सो दैट दे कैन अपग्रेड देयर नॉलेज एंड स्किल. अपनी नॉलेज और अपने स्किल्स को अपग्रेड करने के लिए, बढ़ाने के लिए दे आर, द डाइवर्स लर्नर्स आर नाउ गोइंग टुवर्ड्स MOOCs. काफ़ी प्रेवलेंट हो गया है, काफ़ी फेमस हो गया है. सो आप ग्रेड अप पे आ रहे हो. ये भी क्या है? ग्रेड अप भी क्या है? इट्स अ टाइप ऑफ MOOC. ये ओपन एजुकेशन आपको दी जा रही है. ठीक है, इट्स जस्ट अ टाइप. मैं आपको सारे टाइप्स आगे चल के बताऊंगी. सो इट इज अ वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म विच प्रोवाइड्स अनलिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स वर्ल्ड वाइड अक्रॉस द कंट्री. अनलिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स डिस्टेंस एजुकेशन ले सकते हैं. नाउ डिस्टेंस एजुकेशन, नॉन फॉर्मल एजुकेशन. मैं बार बार नॉन फॉर्मल पे और फॉर्मल पे स्ट्रेस इसलिए करती हूँ बिकॉज दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट टर्म्स फ्रॉम योर टीचिंग एप्टीट्यूड. ठीक है, सो इट इज अ
वेब बेस्ड प्लेटफॉर्म जो वर्ल्डवाइड स्टूडेंट्स को हेल्प करता है दैट दे कैन गेट डिस्टेंस एजुकेशन विद द बेस्ट इंस्टीट्यूट्स इन द वर्ल्ड. दुनिया में जितने भी बेस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ से हम डिस्टेंस एजुकेशन ले सकें, ये MOOCs हमें अवेलेबल करता है या MOOCs हमको हेल्प करता है टू गेट दैट. इंस्ट्रक्टर्स मीन्स जो टीचर्स एंगेज होते हैं MOOCs में, जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं MOOCs में, वो MOOCs को में पढ़ाने के लिए दे यूज द टेक्नोलॉजी टू इमिटेट द क्लासरूम एक्शन. मीन्स जो क्लास में हम करते हैं, क्लास में जो हम पढ़ाते हैं, जिस तरह से बच्चे को इवेल्युएट करते हैं, वो सब हम अब कैसे कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी के द्वारा कर रहे हैं. तो इंस्ट्रक्टर्स दोज हु आर एंगेज्ड इन MOOCs दे आर यूजिंग द टेक्नोलॉजी टू इमिटेट द क्लासरूम एक्शन. MOOC सेटअप हुआ था 2008 में बट ये पॉपुलर हुआ 2012 में. ठीक है, सो आई होप दिस मच इज क्लियर बाय एवरीबॉडी. द नेम इज गिवन बाय डेव कॉर्मियर, वी लर्न अबाउट दैट, उनका नाम भी हम आगे देखेंगे. सो आई होप दिस मीनिंग ऑफ MOOCs इज एब्सोल्युटली क्लियर एवरीबॉडी. एंड MOOCs में हमें वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, MOOCs में हमें नोट्स मिलते हैं, वी कैन शेयर आर नोट्स इवन ऑन MOOCs एंड ऑल्सो वी कैन शेयर आर व्यू पॉइंट्स विद द कम्युनिटी ऑफ पीयर्स. हम अपने फ्रेंड्स के साथ अपने व्यू पॉइंट्स भी MOOCs के ऊपर शेयर कर सकते हैं. अब ये सब कैसे करेंगे, उसके ऊपर जाने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल वील सी दैट MOOCs कब और कहाँ से एमर्ज हुआ और किसको रिप्लेस करके MOOCs आया. सो एज यू ऑल नो कि MOOCs की शुरुआत 2008 में हुई. मैंने अभी आपको बताया कि MOOCs मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स 2008 से शुरू हुआ है. तो अब क्या MOOCs से पहले कुछ नहीं था क्या? 2007 में 2006 में हमारे पास ऑनलाइन सीखने के लिए कुछ भी अवेलेबल नहीं था. सो आंसर है हमारे पास OER था. We had OER, that is Open Educational Resources. ठीक है, अब ये Open Educational Resource क्या है? These are the resources which is open. तो open resources मतलब हर किसी के लिए खुली है, कोई भी यहाँ से कोई भी यहाँ पर कुछ भी खोल के पढ़ सकता है. Like we have Wikipedia. विकिपीडिया क्या है? ओपन एजुकेशनल रिसोर्स है. वी हैव दी बुक्स अवेलेबल, पीडीएफ्स ऑफ बुक्स अवेलेबल, ये भी ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज हैं. इसको कोई भी डाउनलोड करके पढ़ सकता है. इसी तरह से हमारे पास अलग अलग ब्लॉग्स अवेलेबल थे जहां पर हमें अपनी इंफॉर्मेशन की चीजें मिल जाती थी एंड हम उसको पढ़ के वहां से एजुकेशन गेन कर सकते थे. तो MOOC से पहले हमारे पास ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज हुआ करती थी. बट ओपन एजुकेशनल का एक ड्रॉबैक था एंड द ड्रॉबैक इज कि अगर मुझे कोई डाउट है, फॉर एग्जाम्पल मैंने विकिपीडिया पे पढ़ा एंड मैंने विकिपीडिया पे पढ़ के या मैंने किसी लाइब्रेरी ऑनलाइन लाइब्रेरी खोल के पढ़ लिया, बुक्स खोल के पढ़ लिया, ब्लॉग्स खोल के पढ़ लिया, वहाँ पे मुझे कोई डाउट है तो वहाँ पर कोई भी मेरा डाउट को रिजॉल्व करने के लिए बैठा नहीं है. या तो मुझे अपने किसी टीचर से पूछना पड़ेगा उस डाउट के बारे में या फिर मैं उसके ऊपर और सर्चिंग करूँ और अपने डाउट को क्लियर करूँ. इजंट इट? तो OER की का डिसएडवांटेज था कि फॉर डाउट्स द स्टूडेंट्स हैड नोवेयर टू गो, उनके पास कोई भी एक प्लेस नहीं थी जहाँ पर वो अपने डाउट्स को रिजॉल्व कर लें. इसी के वजह से ठीक है इसी के वजह से MOOCs का इमर्जेंस हुआ है. MOOCs के अंदर हमारे पास एक फीचर है कि बच्चे को इंस्टेंट डाउट रेजोल्यूशन मिल जाता है. उसके पास टीचर्स होते हैं, टीचर का बैकअप होता है कि वो उनसे पढ़ता है और उनसे अपने डाउट्स भी क्लियर करा सकता है. सो MOOCs केम एज अ रिप्लेसमेंट ऑफ OER. OER की जगह MOOCs बना एंड ये बना कहाँ पर? मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी MIT में अंडर अ ओपन कोर्सवेयर प्रोजेक्ट. सो इस प्रोजेक्ट के अंदर MOOCs की शुरुआत हुई MIT, दैट इज मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में इसकी शुरुआत हुई एंड द प्रोजेक्ट नेम वॉज ओपन कोर्सवेयर प्रोजेक्ट. ठीक है, OER का फुल फॉर्म है ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज, रिटन ओवर हियर, एंड इट वॉज क्वाइंड इन 2008 बाय कैनेडियन अकेडमिशियन डेव कॉर्मियर. ये 2008 में इसका नाम पड़ा बाय डेव कॉर्मियर. ठीक है, आई होप सबको क्लियर हो गया है. नाउ व्हाट आर दी बेनिफिट्स ऑफ MOOCs? MOOCs के क्या क्या बेनिफिट हैं? MOOC में हमें बेनिफिट्स क्या मिलते हैं, उससे पहले हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे MOOCs के, देन हम इसके बेनिफिट्स की तरफ आएंगे. सो ये एक MOOC है. इंग्लिश टाउन इज एन एग्जाम्पल ऑफ MOOC, एज वेल एज यू हैव Coursera, यू हैव EDX, यू हैव MITx, यू हैव Overcity, NovoEd, Udacity, Khan Academy, FutureLearn. ये सारे MOOCs के एग्जाम्पल्स हैं. ठीक है, फॉर्मल नॉन फॉर्मल आई हैव एक्सप्लेन इन माई प्रीवियस क्लासेस, उसको मैं एंड में एक्सप्लेन कर दूंगी, बट अभी प्लीज कॉन्सेंट्रेट
Now these are the examples of MOOCs. ठीक है, सो कोई भी एक MOOC आप आज क्लास के बाद सर्च कर सकते हो. खान अकेडमी के ऊपर हमने नाम काफी सुना है खान अकेडमी का. खान अकेडमी क्या है? दिस इज वन ऑफ द वेबसाइट विच इज गिविंग यू द ओपन ऑनलाइन एजुकेशन. ये आपको ओपन ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करती है. ठीक है, यहाँ पे आपके पास कोर्सेज हैं जिन कोर्सेज को आप एनरोल कर सकते हो और वहां पर आप अपनी कंटिन्यू कर सकते हो स्टडी. ठीक है, सो अब MOOCs में आपको मिलता क्या है? वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं एज यू ऑल नो. यहाँ पर आपको नोट्स मिलते हैं, यू गेट द डाउट रेजोल्यूशन. आप अपने नोट्स को शेयर कर सकते हो. ठीक है, यू कैन शेयर योर नोट्स, यू कैन गेट द नोट्स, यू कैन हैव द डाउट रेजोल्यूशन एंड ऑल्सो आप अपने व्यू पॉइंट को शेयर कर सकते हो. तो जो भी इस वक्त मुझे ग्रेड अप पे देख रहे हैं वो ये सारी चीजों से ठीक है, ये सारी चीजों से कह सकते हैं कि रिलेट कर पा रहे होंगे, क्योंकि ग्रेड अप पे आपको वीडियोस के साथ साथ नोट्स भी मिलते हैं. नोट्स के साथ साथ आपके डाउट्स भी क्लियर करते हैं हम, और प्लस आप अपने भी नोट्स को और अपने भी रिसोर्सेज को ग्रेड अप पे शेयर करते हो. ठीक है, सो MOOCs में भी आपको ये सारे बेनिफिट्स मिलते हैं. ऑल क्लियर? सो वॉट आर द बेनिफिट्स ऑफ MOOC इन पर्टिकुलर? इम्प्रूव द एक्सेस टू हायर एजुकेशन. इम्प्रूव द एक्सेस टू हायर एजुकेशन का मतलब क्या है? कि आपकी आपकी पहुंच बढ़ती है हायर एजुकेशन. तो मैं सारे डाउट्स को मैं लेती हूँ, आपके सारे फीस वाले डाउट्स को, बट प्लीज स्टूडेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्सेंट्रेट. ओके, इम्प्रूविंग द एक्सेस टू हायर एजुकेशन मतलब है कि अब हमारी जो उच्च शिक्षा है उस तक पहुंच बढ़ गई है. एज यू नो कि इंडिया में अभी भी बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो गांव में रहते हैं या जो स्कूल्स नहीं जा सकते, जो कॉलेजेस नहीं जा सकते, एंड किसी ना किसी वजह से उनकी हायर एजुकेशन छूट जाती है, हायर एजुकेशन तक उनकी एक्सेस नहीं है. बट MOOCs इज अब MOOCs प्रोवाइड यू एन अपॉर्चुनिटी थ्रू विच यू कैन रीच एंड यू कैन गेट द हायर एजुकेशन. Next, it provides an affordable alternative to formal education. Formal education का एक alternative provide करता है. Formal education क्या है? जो हम school and colleges में जाके education लेते हैं वो है हमारा formal education, and non-formal education जो हम open या distance form में लेते हैं. So एक alternative है formal का. हम घर पे बैठ के सीखते हैं, हम अपने अपनी कन्वीनियंस पे बैठ के सीखते हैं, एंड इट इज वन ऑफ द ऑल्टरनेटिव. ठीक है, एंड इट प्रोवाइड्स यू अ फ्लेक्सिबल स्केड्यूल. ये फ्लेक्सिबल स्केड्यूल प्रोवाइड करता है. व्हाट डज दैट मींस? कि बच्चा अपने स्केड्यूल, अपने फ्लेक्सिबिलिटी के अकॉर्डिंग पढ़ सकता है. ठीक है, उसको स्कूल के जो रिजिड स्ट्रक्चर है उसको मैच नहीं करना है. अगर उसके पास टाइम नहीं है, सो ही कैन स्टिक टू हिज ओन स्केड्यूल एंड ही कैन गेन एजुकेशन ऑन MOOCs. तो MOOCs पे आप अपने कन्वीनियंस के अनुसार पढ़ते हो, एंड देयरफॉर दीज आर द थ्री बेनिफिट्स ऑफ MOOC. द थ्री बेनिफिट ऑफ MOOCs आर इम्प्रूव एक्सेस, प्रोवाइड्स एन ऑल्टरनेटिव, एज वेल एज द फ्लेक्सिबल स्केड्यूल. ठीक, यस. नाउ MOOCs पे क्या हमें एजुकेशन फ्री मिलती है? नो, MOOCs पे आपको एजुकेशन फ्री नहीं मिलती है. दे हैव अ फीस, वो फीस चार्ज करते हैं. एंड बस यहाँ पर एक अफोर्डेबल ऑल्टरनेटिव होता है कि फॉर्मल एजुकेशन से हमें टाइम या कॉस्ट के टर्म्स में वो थोड़ा कम हो जाता है. सबसे मेन है हमारे टाइम के टर्म्स में. हम अपने टाइम के अकॉर्डिंग पढ़ सकते हैं, अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग पढ़ सकते हैं, जो कि फॉर्मल एजुकेशन में हमें फैसिलिटी नहीं मिलती है. ठीक है, नाउ नेक्स्ट कम्स दी स्वयं, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि स्वयं के ऊपर लेटली हमने कई क्वेश्चंस देखे हैं और इस पर्टिकुलर बैच में भी हमने क्वेश्चंस देखे हुए हैं स्वयं के ऊपर. तो व्हाट इज स्वयं? सबसे पहले स्वयं के भी फुल फॉर्म को देखेंगे. तो स्वयं इज स्टडी वेब ऑफ एक्टिव young and aspiring mind. ठीक है, क्या है स्वयं? स्वयं का फुल फॉर्म है कि एक स्वयं स्टडी वेब है. स्टडी वेब ऑफ एक्टिव यंग एस्पायरिंग माइंड. ठीक है, सो व्हाट इज दिस स्टडी वेब? क्या है? स्टडी का एक जाल है. इसको जाल क्यों बोला गया है? क्योंकि यहाँ पर आपको सब कुछ मिलता है. फ्रॉम क्लास नाइन्थ टू योर पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल आपको सारे कोर्सेज स्वयं के अंडर मिलते हैं.
Therefore, इसको बोला गया है, it's a study web, ये एक study का जाल है for young and aspiring minds, जिनको कुछ करना है, जिनको जो aspire करते हैं to become something, those who aspire to gain education, it's a web for them, then it's a one-stop location, it's a one-stop platform for those learners, ठीक है? Now, coming on to the meaning of Swayam, it's an indigenous program, Swayam एक made in India program है, ये government of India ने launch किया है, ठीक है? कब इसकी लॉन्च कब ये लॉन्च किया गया, किसने लॉन्च किया, उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं, बट इट इज एन इंडिजिनस प्रोग्राम, मेड इन इंडिया प्रोग्राम एंड इट इज अ MOOCs, ठीक है? स्वयं टाइप ऑफ MOOC है. MOOC क्या होता है? ओपन ऑनलाइन कोर्स, एज आई हैव टोल्ड यू, एंड स्वयं इज वन ऑफ द MOOCs, ठीक? एग्जैक्टली. तो बिल्कुल इसको याद कर ले. क्वेश्चंस कंफ्यूज नहीं करते, कंफ्यूज हम इसलिए हो जाते हैं क्योंकि अभी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है. आज के बाद नहीं होगा, आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा अंडर योर स्वयं या किसी भी पर्टिकुलर, यस वेरी गुड, तो किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में जो आज मैं पढ़ा रही हूँ कंफ्यूजन नहीं होगा अगर आप इस क्लास को, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखेंगे. अच्छा, सो 2014 में थोड़ा सा स्वयं के बारे में हम ब्रीफ देखते हैं, हिस्ट्री देखते हैं. सो एज यू नो 2014 में बीजेपी गवर्नमेंट आई, एंड बीजेपी गवर्नमेंट जब से आई तब से उनका एक मेन एजेंडा था, उन्होंने एक चीज पे काफी ज्यादा स्ट्रेस किया. कैन यू नेम दैट? कैन यू नेम व्हाट वाज द थिंग दैट बीजेपी गवर्नमेंट मोस्टली स्ट्रेस्ड अपॉन? जल्दी से सोचें. यस वेरी गुड. No, Khushbu, we are yet to launch that. Please wait for that. Yes, very good. On app, I can see everybody is answering the right one. Digital India, digitalization. Very good. Very, very good. तो बीजेपी गवर्नमेंट 2014 से आई तो उनका बस एक ही एक मेन एजेंडा था, हम एक ही नहीं बोलेंगे बट एक मेन एजेंडा था जिसपे उन्होंने काफी ज्यादा स्ट्रेस किया, डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया. उन्होंने काफी सेक्टर्स में डिजिटल इंडिया या डिजिटलाइजेशन लेके भी आए. सो एज बाकी सेक्टर्स में आ गया तो आर एजुकेशन सेक्टर कांट बी लेफ्ट अनटच्ड. सो 2017 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एजुकेशन फील्ड में भी डिजिटलाइजेशन वो लेके आए थ्रू स्वयं एंड स्वयं प्रभा. तो 2017 में उन्होंने दो कोर्स, दो चीजों को लॉन्च किया, स्वयं एंड स्वयं प्रभा, टू ब्रिंग द डिजिटलाइजेशन इन एजुकेशन सेक्टर. एजुकेशन सेक्टर में डिजिटलाइजेशन लाने के लिए स्वयं और स्वयं प्रभा को लॉन्च किया गया. ये लॉन्च हुआ 2017 में. यस, दिस वॉज लॉन्च इन 2017 इन जुलाई, ऑन 9th ऑफ जुलाई इट वॉज लॉन्च, ठीक है? ऑन द इवेंट ऑफ गुरु पूर्णिमा, ये गुरु पूर्णिमा के दिन लॉन्च हुआ. By our ex-president Pranab Mukherjee. So always remember, ये क्यों आया था, ये क्यों लाया government ने, ये लाया to bring the to bring the digitalization in education sector, and it was launched on 9th of July 2017 on the event of Guru Purnima by our ex-president Pranab Mukherjee. Yes, now Swayam को बेसिकली लॉन्च किया गया था तीन प्रिंसिपल्स ऑफ एजुकेशन को अचीव करने के लिए, तीन कार्डिनल प्रिंसिपल्स, दैट इज योर एक्सेस, इक्विटी एंड क्वालिटी, ठीक है? व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन टू, हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, सब कुछ आज के क्लास में डिस्कस करेंगे. प्लीज सिट, हाँ जी प्लीज सिट पेशेंटली एंड लिसन अटेंटिवली. ओके जी, सो दिस इज वन ऑफ द इंडिजिनस प्रोग्राम, मेड इन इंडिया प्रोग्राम, जहां पर they aim to provide best quality education that can be accessed by anywhere, anytime and by anyone, ठीक है? Using IT system, तो कह रहे हैं ये best quality education provide करता है to anyone, anytime and anywhere. It was launched by Government of India to achieve the three cardinal principles of education, that is AEQ, access, equity and quality. ये access क्या है, equity क्या है, quality क्या है, let's understand. Access मतलब होता है पहुंच. So there are many disadvantaged students in the country. Disadvantage की हर कोई बच्चा
बेस्ट इंस्टीट्यूशन से नहीं पढ़ सकता है, आइदर दे लैक फाइनेंशियली और आइदर दे लैक यस आइदर दे लैक फाइनेंशियली और मेंटली वो लैक करते हैं कि वो टॉप कॉलेजेस में जैसे आईआईटी हो गया, आईआईएम हो गया, यहाँ पर हर बच्चा जाके एजुकेशन नहीं ले सकता. सो हर एक बच्चे की पहुंच नहीं है कि वो सर्वोत्तम एजुकेशन ले सके. देयरफॉर टू ब्रिंग दिस to bring access to the students, to the disadvantaged students, that they can get the best institution to learn, government launched this Swayam, as well as for equity. ठीक है, इक्विटी मतलब जो डिजिटल डिवाइड है लोगों के बीच में, जो हमारे बच्चे हैं, हर किसी को बराबर का अवसर नहीं मिल रहा है. बराबर का अवसर देने के लिए स्वयं को लाया गया. एंड द लास्ट वन इज क्वालिटी, टू ब्रिंग क्वालिटी एजुकेशन. एज यू नो कि एजुकेशन की क्वालिटी बढ़ाने की बहुत नीड है. गवर्नमेंट ने क्वालिटी बढ़ाने के लिए स्वयं को लॉन्च किया. एंड हाउ दे विल बी इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, बाय दे आर प्रोवाइडिंग द एजुकेशन बाय 1000 स्पेशली चोजन फैकल्टी मेंबर. तो स्वयं के अंडर जो के अंदर आईआईटी और आईआईएम जैसे जो सेंट्रली फंडेड इंस्टीट्यूशन है वहाँ के फैकल्टी मेंबर्स पढ़ाते हैं. सो देयरफॉर स्वयं को में इक्विटी एक्सेस एंड क्वालिटी लाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लॉन्च किया. ठीक है, एजुकेशन में एक्सेस इक्विटी एंड क्वालिटी लाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्वयं को लॉन्च किया. एक्सेस मतलब सब तक पहुँच, सॉरी एक्सेस मतलब कि हर किसी की पहुँच हो बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन तक. ठीक है, एंड द इक्विटी सबको बराबर का अवसर मिल सके, एंड द क्वालिटी दैट इज बेस्ट इन टीचर्स से हम यहाँ पर पढ़ाते हैं, पढ़वाते हैं आईआईटी और आईआईएम के और साथ साथ सेंट्रली फंडेड इंस्टीट्यूशन के फैकल्टी मेंबर्स स्वयं पे आपको पढ़ाते हैं. देयरफॉर इज इट चार्जेबल? यस, बट स्वयं के कोर्सेज फ्री हैं. फॉर सर्टिफिकेशन यू हैव टू गेट द यू हैव टू पे द फीस. बाकी सारे डाउट्स हम लेंगे, लेकिन फ्लो ना तोड़े एंड बस सिर्फ आप सुनते जाएं. So it is taught from 9th class to the PG level by anyone. It is taught from class 9th onwards to PG level. तो स्वयं के अंडर आपको 9th class से लेके post graduation तक के सारे courses मिलते हैं. ठीक है, सो एनी थिंग यू वॉन्ट टू गेट फ्रॉम क्लास 9 टू पोस्ट ग्रेजुएशन आपको सब कुछ स्वयं पे अवेलेबल है. आप पढ़ सकते हो इफ यू वॉन्ट टू डू इट ऑन स्वयं. ठीक है, नाउ तो स्वयं मीन्स अ स्टडी वेब ऑफ एक्टिव यंग एंड इंस्पायरिंग माइंड. एज आई हैव टोल्ड, इट इज अ प्रोग्राम ऑफ MHRD, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, जिसको अब हम बोलते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड AICTE, ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन. सो ये तीनों ने मिलकर स्वयं को लॉन्च किया. स्वयं प्रोग्राम है ऑफ MHRD, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड AICTE, दैट एनेबल्स द प्रोफेसर्स एंड फैकल्टी of centrally funded institutions like IIT, IIM to offer online courses to citizens of India. So, citizens of India ko online courses provide ki jati hai by the faculties of these centrally funded institutions over Swayam. It is a free online education developed by MHRD, AICTE and Government of India with the help of Microsoft. So, ye Microsoft ke dwara, theek hai, Microsoft ke dwara, इसको लॉन्च किया गया, इसको डेवलप किया गया, दैट इज स्वयं को. ठीक है, इट इज फ्री ऑनलाइन एजुकेशन. ये फ्री है, ये मुफ्त की शिक्षा आपको मिलती है, बिकॉज उनको इक्विटी देनी थी, उनको बराबरी का बराबर का अवसर देना था, इसलिए इन्होंने यहाँ पर फ्री एजुकेशन लॉन्च की. नाउ सिर्फ आपको स्वयं पे सर्टिफिकेट्स चाहिए होते हैं, तो यू हैव टू गिव अ नॉमिनल फीस. रेस्ट एवरीथिंग इज फ्री. हर कोई जिसको भी एजुकेशन लेनी है, दे कैन गेट द एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन स्वयं. अच्छा, स्वयं में आपको 4 क्वाड्रेंट्स मिलते हैं. द कोर्सेज आर ऑफर्ड इन 4 क्वाड्रेंट्स. व्हाट आर द 4 क्वाड्रेंट्स? पहला क्वाड्रेंट है वीडियो ट्यूटोरियल्स. पहला जो आपको क्वाड्रेंट मिलता है इट्स द वीडियो ट्यूटोरियल. द नेक्स्ट क्वाड्रेंट इज यू गेट द ई कंटेंट. मैं सब एक्सप्लेन करती हूँ, डोंट वरी. द ई कंटेंट, यू गेट असेसमेंट, एंड ऑन स्वयं यू हैव अ डिस्कशन फोरम. तो ये 4 क्वाड्रेंट्स आपको मिलते हैं, ये 4 फीचर्स आपको स्वयं में मिलते हैं. दैट इज यू गेट वीडियो ट्यूटोरियल्स, आपको वीडियोज मिलती हैं जहाँ पर आपको पढ़ाया जाता है, जहाँ से आप चीज़ों को सीख सकते हैं. एंड नॉर्मली 20 आवर्स का कोर्स होता है, एंड 30 मिनट से ज़्यादा हमारे सेशंस या हमारे लेक्चर्स नहीं होते हैं ऑन स्वयं. नेक्स्ट इज यू गेट ई कंटेंट. ई कंटेंट मतलब आपको लर्निंग रिसोर्सेज मिलते हैं, लाइक PDFs मिलते हैं. ई कंटेंट आपको बुक्स वगैरह मिल जाते हैं.
जाती हैं ऑनलाइन जहाँ पर आप पढ़ते हैं. सो एडेड टू लर्निंग इम्पार्टेड थ्रू वीडियो ट्यूटोरियल्स, यू हैव ई कंटेंट, यू हैव द स्टडी नोट्स ऑनलाइन, यू हैव द सेल्फ असेसमेंट, आप खुद को असेस कर सकते हो थ्रू अ क्विज एंड थ्रू असाइनमेंट. एज यू गेट एवरीथिंग ऑन ग्रेड अप, ग्रेड अप पे भी आपको ये सारे फीचर्स मिलते हैं, वीडियो ट्यूटोरियल्स, यू गेट PDFs, यू गेट असेसमेंट्स, यू गेट असाइनमेंट्स जिससे आप खुद को असेस कर सकते हो, एंड ऑल्सो देयर इज अ डिस्कशन फोरम जहां पर आप अपने क्वेरीज को पोस्ट करते हैं, आप अपने प्रश्नों को पूछते हैं. ठीक है, सो दीज आर द फोर क्वाड्रेंट्स और द फोर फीचर्स ऑफ स्वयं. एनी डाउट एनीबॉडी? यस, एनी डाउट एनीबॉडी? ई पाठशाला इज डिफरेंट, ई पाठशाला इज नॉट स्वयं, दैट इज डिफरेंट. ओके, एनीबॉडी? AICTE इज चैनल्स, हाउ मेनी? नो, स्वयं, यू आर कंफ्यूजिंग तनुज विद स्वयं प्रभा. स्वयं प्रभा पे तो चैनल्स होते हैं, नॉट इन स्वयं. ठीक है, सो हियर इट्स की AICTE मतलब क्या होता है, ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन, हम उसके बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे. ओके, नाउ फीचर्स ऑफ स्वयं, स्वयं के फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे. तो स्वयं पे यू गेट अ हाई क्वालिटी लर्निंग एक्सपीरियंस विद द हेल्प ऑफ मल्टीमीडिया ऑन एनी टाइम एनी वेयर बेसिस. वन स्टॉप वेब लोकेशन है फॉर द स्कूल टू यूनिवर्सिटी लेवल. आपको 9th से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन तक के सारे कोर्सेज मिल जाते हैं. देयरफॉर इट्स अ वन स्टॉप लोकेशन एंड अ स्टेट ऑफ आर्ट सिस्टम दैट अलाउज ईजी एक्सेस, मॉनिटरिंग एंड सर्टिफिकेशन. सो काफी आसान है स्वयं, काफी यूजर फ्रेंडली है स्वयं. यहाँ पर आपको इजी एक्सेस, इजी मॉनिटरिंग एंड इजी सर्टिफिकेशन मिल जाता है. पीयर ग्रुप इंटरैक्शन एंड डिस्कशन फोरम्स जहाँ पर आप अपने डाउट्स को क्लैरिफाई कर सकते हो. एंड इट्स अ हाइब्रिड मॉडल. हाइब्रिड मीन्स द कॉम्बिनेशन ऑफ टू थिंग्स. यहाँ पर हम ऑडियो वीडियो और पेडागॉजी, मल्टीमीडिया और पेडागॉजी को कंबाइन करते हैं. पेडागॉजी इज द आर्ट एंड साइंस ऑफ टीचिंग एंड ऑडियो वीडियो की हम बच्चे को मल्टीमीडिया के द्वारा पढ़ा रहे हैं. सो स्वयं इज द कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ द थिंग्स एंड देयरफॉर इसको हम बोलते हैं हाइब्रिड मॉडल है ये. ठीक है, अब जो मेन है 9 कोऑर्डिनेटर्स ऑफ स्वयं, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड ये आपको बिल्कुल रटा होना चाहिए आपके एग्जामिनेशन के लिए. एंड आज के सेशन में मैं आपको रटाऊंगी उसको. ठीक है, ठीक है, मैं आपको रटाऊंगी. क्या मेंशन होता है आप सब चीजें जान पाएंगे, लेकिन पहले आप इसको देखें. सो आज मैंने आपको बताया है 9th से पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल तक के कोर्सेज आपको स्वयं पे मिलते हैं. ये 9 से PG लेवल तक के जो कोर्सेज हैं उसको देखता कौन है, ऑर्गेनाइज कौन सी बॉडी कराती है, कौन सी बॉडी हमें सर्टिफिकेट्स देती है, यही उसके 9 कोऑर्डिनेटर्स हैं. ठीक है, ये 9 कोऑर्डिनेटर्स रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर ऑर्गेनाइजिंग द कोर्सेज फ्रॉम 9th लेवल टू द पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल एंड ऑल्सो प्रोवाइडिंग द सर्टिफिकेट्स फॉर द सेम. सबसे पहला है AICTE, दैट इज ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन. ठीक है, ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन आपको इंटरनेशनल कोर्सेज ऑफर करता है ऑन स्वयं. तो जो भी आपके इंटरनेशनल कोर्सेज होते हैं दैट इज ऑफर्ड ऑन स्वयं. ओके, आई कैन सी फ्यू थिंग्स आर हाइडिंग, जस्ट अ मोमेंट. यस, सो नीचे लिखा है सेल्फ पेस्ड एंड इंटरनेशनल कोर्सेज आर ऑफर्ड बाय AICTE. तो AICTE का रोल है जितने भी इंटरनेशनल कोर्सेज चल रहे हैं स्वयं पे उसको देखे, उसके सर्टिफिकेट्स अरेंज करें, उस कोर्सेज को असेस करें, कोर्सेज को प्रोवाइड करें. ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? AICTE की होती है. नेक्स्ट इज NPTEL. NPTEL मतलब नेशनल प्रोग्राम फॉर टेक्नोलॉजी एनहांस लर्निंग. नेशनल प्रोग्राम फॉर टेक्नोलॉजी एनहांस लर्निंग, इसका काम है टू प्रोवाइड इंजीनियरिंग कोर्सेज ऑन स्वयं. तो जितने भी इंजीनियरिंग कोर्सेज आपको स्वयं पे मिलेंगे वो सारे ऑर्गेनाइज होते हैं एंड मॉनिटर्ड होते हैं बाय NPTEL. गॉट इट? यस, वी लर्न अबाउट द डिफरेंस बिटवीन द टू, स्वयं एंड स्वयं प्रभा. डू नॉट वरी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट वन दैट वी स्टडीड इज AICTE मतलब ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन जो हमको इंटरनेशनल कोर्सेज प्रोवाइड करता है ऑन स्वयं.
whereas you have NPTEL, which provides engineering courses on SWIM. Engineering courses are provided for National Program for Technology Enhanced Learning. Okay. Next is UGC. UGC is the third coordinator of SWIM, and UGC ka kaam hai non-technical post-graduation education provide karna. So UGC provides the non-technical post-graduation education. Now non-technical ka matlab ho gaya, like you have MA. You have M.Com. So, ये सारे जो non-technical या गैर तकनीकी आपको PG शिक्षा है वो UGC द्वारा monitored होती है, वो UGC द्वारा controlled होती है, ठीक है? So, no, under SWIM, NPTEL का काम है engineering education को control करना और provide करना. Whereas you have UGC which looks after the non-technical PG education under SWIM. Like you have MA, M.Com, ये सारे जो गैर तकनीकी courses होते हैं उसको run UGC करता है, उसके certificate आपको UGC provide करता है. Yes. Next one is CEC. Consortium for Educational Commission, New Delhi. CEC kya hai? Consortium of Education Commission, which looks after undergraduate education. So, jo aapko aapke bachelor level courses milte hain SWIM pe, wo kaun provide karta hai? It is provided by CEC. Okay, so it is provided by CEC. Hope everybody is getting. The answer is CEC that provides UG education. Next is NCERT and NOS. NCERT and NOS, that is National Council of Education Research and Training. Next one is National Institute of Open Schooling. Ye dono provide karte hain aapko school education. On SWIM you get the school education, that is 9th se leke 12th tak ki jo aapko education SWIM pe milti hai, it is provided and it is controlled by NCERT and NOS. So up till here we have studied about the 6 coordinators. Let's revise once. So the first coordinator of SWIM is AICTE, All India Council for Technical Education. AICTE looks after the international courses on SWIM. Next, you have NPTEL, National Program for Technology Enhanced Learning. And NPTEL looks for engineering programs on SWIM. Third one is you have UGC, University Grant Commission. This looks after the non-technical post-graduation education. Now, 2019 में आपसे directly सिर्फ match the following पूछे थे, हर agency, हर coordinator और कौन से course वो provide करता है इसका match the following पूछा था, तो ये हमें याद रखना होगा along with the full forms. Next is you have CEC, Consortium of Education Commission. Consortium of Education Commission provides the undergraduate courses. तो जो भी आपको undergraduate course मिलते हैं वो आपको CEC पे मिलते हैं. ठीक है, next one, you have the NCERT and NOS, that is there on the screen, National Council for Educational Research and Training, National Institute of Open Schooling, that is NOS. ये दोनों looks after the school education. All clear everybody? Yes, all clear everybody? Now the remaining three, I think हमें ये तीन याद हो गए. Now the remaining three, one is IGNU, Indira Gandhi National Open University. So out of school students के लिए जो courses provide किए जाते हैं स्वयं पे, it's being provided by IGNU. So IGNU, that is Indira Gandhi National Open University, looks for the out of school students. Next you have IIMB, Indian Institutes of Management, Bangalore. So, जो भी management की studies हैं, that is MBA, BBA, इनके जो courses हैं या जो management के certificate वाले courses हैं, ये provide किए जाते हैं by the IIMB, that is Indian Institute of Management, Bangalore. ठीक है?
Indian Institute of Management Bangalore, and the last one is NITTR, National Institute of Technical Teacher Training and Research. Okay, National Institute of Technical Training, Teachers Training and Research. This looks after teachers training. तो जो भी आपको teachers training के certificates हैं, जो भी आपको टीचर ट्रेनिंग के सर्टिफिकेट्स हैं, जो भी टीचर ट्रेनिंग के प्रोग्राम मिलते हैं स्वयं पे, वो किसके द्वारा रन होते हैं, वो किसके द्वारा मैनेज होते हैं? इट्स बीइंग मैनेज्ड बाय द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्निकल टीचर्स ट्रेनिंग एंड रिसर्च. गॉट इट? यस. सो एक बार हम जल्दी से रिवाइज करेंगे फिर से सारे इंस्टीट्यूट, बिकॉज माई एम इज कि आपको मैं याद करा के जाऊँ सारे के सारे कोऑर्डिनेटर्स. अब हम उल्टा रिवाइज करना शुरू करेंगे. अभी हमने सीधा करके आए थे, उल्टा करेंगे. NITTR, National Institute of Teachers Training and Technical Teachers Training and Research, ये teachers education के लिए work करता है. Next coordinator, जो आपका second last coordinator है, yes, जो आपका second last coordinator है, that is IGNOU, इंदिरा गांधी National Open University, which looks after the out of school students program. Out of school students program. Next you have IIMB, Indian Institute of Management Bangalore. This looks after the management courses. This looks after management courses. Got it? Then the fourth last is NCE. RT. Fifth one is NOS, National Council for Education, Research and Training. NOS is National, yes, exactly, National Institute of Open Schooling. Both of this looks after the school education. So, जो भी आपके 9th से लेके 12th तक के courses हैं, ये NCERT और NOS द्वारा organized होते हैं. Now, sixth, you have CEC, Consortium of Education Commission, which looks after your undergraduate programs. The seventh one is UGC, which looks after the non-technical PG education. Eighth one is NPTEL, National Program for Technology Enhanced Learning, that looks after engineering program. And the first one was AICTE, All India Council for Technical Education, जो कि आपके international courses को देखता है on स्वयं. So I hope I have made everything super clear and super easy. अब कोई भी नहीं भूलेगा ये 9 coordinators को. हम एक बार और याद करेंगे 9 coordinators को, so that क्लास के बाद रिवाइज करेंगे, सो दैट हमें बिल्कुल याद हो जाए ये सारे कोऑर्डिनेटर्स, बिकॉज फॉर एग्जामिनेशन दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है? ओके, चले लेट्स मूव फर्दर. सो द कोर्सेज, एज मेनी ऑफ यू वर आस्किंग अबाउट कि क्या ये कोर्सेज फ्री हैं, तो येस, द कोर्सेज डिलीवर्ड ऑन स्वयं आर फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवर्ड टू द लर्नर्स. However, learners wanting SWAYAM certificates should register. जिनको certificate चाहिए उनको register करना होगा. And they'll have to give the examination that comes at a free and attend in person at designated center on specified dates. उनको उस center पे जाना होगा जिस center पे उनका examination है, और उस center पे जाके final examination देना होगा. ठीक है? Eligibility for certificate will be announced on the course page and learner will get certificate only if the criteria is matched. तो कह रहे हैं जो आपकी eligibility होती है courses की, वो अलग अलग course के लिए अलग अलग mentioned होती है course में. So बार बार अब ये नहीं कोई confused होगा कि क्या हम ये course कर सकते हैं, क्या हम ये course कर सकते हैं. उसके लिए आपको स्वयं पे जाना होगा, देखना होगा कि क्या आपके course हैं और क्या उसकी requirement है. ठीक है? एंड ऑल्सो जो भी आपने कोर्स पढ़ा है उसको आप अपने क्रेडिट ट्रांसफर करा सकते हैं अपने कॉलेज में. मींस अगर आपने कोई भी कोर्स किया है स्वयं पर, तो उसके कोर्सेज के क्रेडिट्स आपके कॉलेज में एड ऑन हो जाएंगे. ठीक है? एंड ऑल्सो स्टूडेंट्स लुकिंग फॉर सर्टिफिकेट्स विल हैव शैल बी रजिस्टर्ड एंड दे विल बी गिवन द सर्टिफिकेट विद अ लिटिल फीस. तो उनको कुछ नॉमिनल फीस देनी होगी एंड दे विल बी गिवन द सर्टिफिकेट अबाउट रिगार्डिंग दैट पर्टिकुलर कोर्स. तो दिस इज ऑल दैट इज स्वयं. तो स्वयं क्या है? स्वयं एक इंडिजिनस प्रोग्राम है. इट इज अ मेड इन इंडिया प्रोग्राम.
first thing. It is launched by MHRD and it is developed by MHRD. What I'm writing? MHRD, Government of India, and AICTE. It was developed with the help of Microsoft. ठीक है, ये Microsoft द्वारा develop किया गया था. Got it? Next. Swayam came in 2017. The basic aim of Swayam was to achieve the three cardinal principles of education, that is access, equity and quality. Access मतलब पहुंच, equity सबको बराबर का अवसर मिल सके और quality education हर किसी तक provide की जा सके, हर किसी तक पहुंचाई जा सके, इसलिए Swayam को लेके आया गया था. हाँ जी प्रियंका, बिल्कुल. Yes साक्षी, okay. So let's move on towards your Swayam Prabha. अब जानते हैं Swayam Prabha क्या है. We have understood about Swayam. So now what is Swayam Prabha? Same date को launch हुआ था, 9th of July को. Yes, जिस दिन हमारा Swayam launch हुआ था, उसी दिन 2017 में गुरु पूर्णिमा के दिन Swayam Prabha को भी launch किया गया था. Swayam Prabha free DTH channel है. What is a DTH channel? What is DTH channel? DTH channel मतलब direct to home channel है. ये आपके घर तक आता है, इट्स डायरेक्ट टू होम चैनल. एंड स्वयं प्रभा के लिए आपको सिर्फ एक एंटेना लगवाना होगा एंड यू वुड बी रिक्वायरिंग अ केबल कनेक्शन. सो अपने टीवी में आपको एक आप एक केबल कनेक्शन लगवा लें और एक एंटेना लगवा लें, यू आर गुड, यू आर गुड टू गो टू वॉच द स्वयं प्रभा चैनल्स. ठीक है, सारे स्वयं प्रभा के चैनल्स आपके घर तक आएंगे और आप उसको देख सकते हो अपने खुद के टेलीविजन बॉक्स पे. सो Yes, so what is Swayam Prabha? Swayam Prabha channels है, जैसे हमारे टीवी सेट पे जी टीवी स्टार प्लस आता है, उसी तरह से स्वयं प्रभा का जब आप एंटेना लगा लोगे तो आपको स्वयं प्रभा पे चल रहे एजुकेशनल चैनल्स देखने को मिलेंगे. तो स्वयं प्रभा पे क्या आता है, एजुकेशनल चैनल्स आते हैं विच यू कैन वॉच डायरेक्टली एट योर होम, एंड इसीलिए इसको हम डायरेक्ट टू होम चैनल भी बोलते हैं एजुकेशन का. यहाँ पे 24/7 मतलब 24 घंटे हफ्ते के सातों दिन आपको एजुकेशनल वीडियोस मिल जाएंगी स्वयं के सारे चैनल्स पे. अर्लियर कितने चैनल्स थे, 32, लेकिन अब कितने चैनल्स हो गए हैं स्वयं प्रभा पे, 34 DTH चैनल्स नाउ यू हैव ऑन स्वयं प्रभा. डू रिमेम्बर कितने चैनल्स हैं, 34 DTH चैनल हैं जो आपको हाई क्वालिटी एजुकेशनल प्रोग्राम 24/7 बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं. ओके, दिस इज स्वयं प्रभा. होप जिनको भी डाउट हो रहा था, जिनको भी कंफ्यूजन हो रही थी क्या डिफरेंस है, आप को क्लियर हो गया होगा कि स्वयं प्रभा डीटीएच चैनल का सेट है, 32 डीटीएच चैनल नाउ विच इज 34 डीटीएच चैनल दैट प्रोवाइड्स यू ऑन अ 24/7 बेसिस द हाई क्वालिटी एजुकेशनल प्रोग्राम. स्वयं प्रभा पे जो आपका चैनल है वो किसके द्वारा टेलीकास्ट होता है, वो GSAT-15 सैटेलाइट द्वारा, GSAT-15 सैटेलाइट द्वारा टेलीकास्ट होता है. नाउ व्हाट इज GSAT-15? एज यू नो, एवरीबॉडी नो अबाउट नासा, नासा के बारे में सभी को पता है. उसी तरह से इंडिया में भी अपना स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है इसरो. ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसरो की सैटेलाइट है GSAT-15. GSAT-15 का जो काम है वो है एजुकेशनल चैनल्स टेलीकास्ट करना स्वयं प्रभा पे. ठीक है, सो GSAT-15 सैटेलाइट टेलीकास्ट दी एजुकेशनल चैनल्स. एंड इन GSAT-15 पे जो चैनल्स है वो अपलिंक कौन करता है, वो अपलिंक होता है BISAC द्वारा, भास्करचार्य इंस्टीट्यूट. यस एग्जैक्टली, GSAT का मैं फुल फॉर्म लिखवा देती हूँ, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट स्टिल यू शुड बी नोइंग अबाउट दैट फॉर द नॉलेज पर्पस. सो वन बाय वन, geosynchronous satellite. It's the satellite of ISRO and which is responsible for telecasting the high quality education program on the Swayam Prabha channels. Now, ये जो हमारे जियो सैटेलाइट geosynchronous satellite पे हमारे channels अपलिंक होते हैं वो लिंक किए जाते हैं by BISAC.
BISAG is a Bhaskarchar Institute for Space Application and Geoinformatics, which is in Gandhinagar, Gujarat. ठीक है, and the contents जो हमारे provide किए जाते हैं वो contents IGNOU, NCERT, IIT, UGC, CEC and NOS द्वारा किए जाते हैं. तो कौन कौन आपको content provide करता है, जो आप channels पे videos देखते हो वो contents कौन बनाता है? It is provided by IGNOU, NCERT, NPTEL, IIT, UGC, CEC, NOS. Means ये सारे आपके जो भी स्वयं के coordinators थे ये videos बनाते हैं, और वही videos आप स्वयं प्रभा channels पे भी देख पाते हो. हर रोज दिन में 4 घंटे आपको न्यू कंटेंट मिलते हैं हर चैनल पे, और वो 4 घंटे के जो कंटेंट होता है, 4 आवर्स न्यू कंटेंट आपको मिलता है ऑन दी स्वयं प्रभा. एंड ये जो 4 घंटे के नए कंटेंट है इसको दिन में 5 बार रिपीट किया जाता है. सो 4 + 20 दैट मेक्स 24. तो 24 घंटे आपको वो 4 घंटे के जो नए प्रोग्राम्स है वो टेलीकास्ट होते रहते हैं, रिपीट होते रहते हैं ईच एंड एवरी चैनल पे. मतलब जो पहला चैनल है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं पहला चैनल है जो इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन करा रहे हैं, तो 4 घंटे आपको इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन के नए वीडियोज मिलेंगे, और ये 5 बार और रिपीट किए जाएंगे. सो दैट जिसके भी कन्वीनियंस में जो या जो आपका टाइम स्लॉट है आपके कन्वीनियंस के अनुसार आप उसको चूज कर सको और आप पढ़ सको अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग. ठीक है, सो दिस इज द बेसिकली हाउ स्वयं प्रभा पे हम कोर्सेज देखते हैं. हम हर 4 घंटे नए कोर्सेज देखते हैं दिन में, और बाकी जो हमारे 20 घंटे जो कोर्सेज आते हैं वो रिपीटेड आते हैं, 5 बार हम रिपीट करते हैं, सो दैट हर बच्चा उसके जो भी कन्वीनियंस हो, उसका जो भी टाइम स्लॉट फ्री हो, वो उस पर वो कोर्सेज देख सके. ठीक है, क्लियर. नेक्स्ट, स्वयं प्रभा डिलीवर्स 24/7 क्वालिटी एजुकेशन वाया 34 DTH चैनल्स. DTH चैनल कवर क्या क्या करता है? DTH चैनल कवर्स हायर एजुकेशन वीडियोस, द स्कूल एजुकेशन वीडियोस, द करिकुलम बेस्ड वीडियोस, मतलब जो आपके अलग अलग कोर्सेज होते हैं उनकी भी वीडियोस आप स्वयं प्रभा पे देख सकते हैं, एज वेल एज जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्लास 11th एंड क्लास 12th वाले, उनके लिए भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन वीडियोज भी अवेलेबल होते हैं ऑन स्वयं प्रभा, जिसको देख के वो प्रिपेयर कर सकते हैं अपने अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए. ठीक है, यस. Now, one point that I missed is Infibinet. ये Infibinet क्या है? Information and Library Network. Information Library. नेटवर्क, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क विच मेंटेन्स द वेब पोर्टल. तो ये एक लाइब्रेरी है जहां पर जो आपका स्वयं प्रभा का वेब पोर्टल है, इट इज कम्प्लीटली मेंटेन बाय Infibinet. BISAG का फुल फॉर्म है, आई राइट इट डाउन एवरीबॉडी इफ यू वॉन्ट टू राइट इट डाउन. भास्करचार्य of space application ठीक है, this is BISAG. yes, anybody any doubt? So what is Swayam Prabha? ये DTH channel है, set of 34 DTH channel which provides high quality educational programs on 24/7 basis using GSAT-15 satellite. Every day there will be new content for 4 hours which will be repeated 5 more times in a day. The students will choose the time of their convenience and they can watch the videos as per their convenience. The channels are uplinked from Gandhinagar BISAG. The contents are provided by IGNOU, NCERT, NPTEL, IIT, UGC, CEC and NOS.
The Infibinet Center maintains the web portal of Swayamprabha. तो Swayamprabha का web portal maintain करता है Infibinet. Hope I am very very clear. CEC for undergraduate courses. तो undergraduate courses क्या होते हैं? Undergraduate courses हमारे जो ग्रेजुएशन वाले कोर्सेज होते हैं, जो आपके बीकॉम बीए वाले कोर्सेज होते हैं, ये प्रोवाइड कौन करता है? इट इज प्रोवाइडेड बाय सीईसी. ओके, यस. स्वयंप्रभा पे 34 चैनल्स हैं, विच इज अ न्यू एडिशन. पहले आपके 32 चैनल्स हुआ करते थे, अब इट इज द 34 चैनल. Okay, so yes everybody, that was all from my end. This was your online methods of teaching, which is very very important from examination point of view. Ye methods of teaching, online methods of teaching bahut important hai. So I hope I have cleared everything that out, and I have cleared all your doubts. I have made this methods of teaching very very easy and interesting, and also aapko sare 9 coordinators yaad rahenge, because again these 9 coordinators have been asked in the examination. Naam puche jaate hain aapse, match puche jaate hain ki kaun se courses ko aapke 9 coordinators, ya for example AICTE ki baat kar le to AICTE kaun se courses ko dekhta hai, NPTEL kaun se courses ko dekhta hai, NITTR ka use kya hai, theek hai. So ye sari cheezein aapko yaad rakhni hongi, by heart learn karni hongi. So make sure ki aap usko aaj ke class ke baad hi kar le, kyunki we remember it, and अगर हम आज ही रिवाइज करेंगे तो हमें वो याद हो जाएगी, ठीक है. सो मेक श्योर दैट यू आर रिवाइजिंग एवरीथिंग ऑन अ डेली बेसिस. यस मिनाजुद्दीन, ऑब्वियसली दीज चैनल्स आर इम्पॉर्टेंट. जो भी आप स्वयंप्रभा पे देखते हैं कोर्सेज, ठीक है, जो भी आप स्वयंप्रभा पे आप जो कोर्सेज पढ़ रहे हैं, उनकी वीडियोज आपको स्वयंप्रभा पे मिल जाती हैं. सो यू कैन वॉच आइदर वेज, ठीक है. दैट इज ऑल. चैनल के नाम इम्पॉर्टेंट नहीं है, नाम आपको याद नहीं रखने हैं कि चैनल के नाम. मैंने चैनल के नाम बताए भी नहीं आपको, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि स्वयंप्रभा है क्या. आज क्वेश्चंस डिस्कस नहीं होंगे. नो, आई हैवंट ब्रॉट क्वेश्चंस ऑन दिस टॉपिक, जस्ट द एक्सप्लेनेशन पोर्शन आज था हमारा. एक क्वेश्चंस मैं लेके आऊंगी इन द नेक्स्ट क्लास. आई विल बी टॉकिंग अबाउट टीचिंग एप्टीट्यूड वंस अगेन, एंड वी विल ट्राई टू डू मोर ऑफ द क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, सो यस एवरीबॉडी, नाउ वी विल मीट ऑन वेडनेसडे. एंड नेक्स्ट क्लास का टॉपिक क्या होगा, तो उसके लिए आपको मैं इन नोटिफाई कर देती हूँ. वी विल हैव ऑन नेक्स्ट क्लास वेडनेसडे लेवल्स ऑफ टीचिंग, एंड लेवल्स ऑफ टीचिंग पे वी विल बी डूइंग क्वेश्चंस, एंड एंटायर टीचिंग एप्टीट्यूड से मैं मिक्सअप क्वेश्चंस लेके आऊंगी. तो बी वेरी वेरी श्योर कि आप टीचिंग एप्टीट्यूड अच्छे से रिवाइज करके आए, उसमें स्वयंप्रभा एंड ऑल्सो द वेरियस अदर पार्ट्स ऑफ टीचिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस भी इंक्लूड करूंगी मैं ऑन वेडनेसडे एट 12 PM. मेक श्योर टू अटेंड दैट क्लास लाइव, एंड मेक श्योर टू रिवाइज एवरीथिंग बिफोर यू अटेंड दैट सेशन. ओके, ठीक है एवरीबॉडी, दैट वाज ऑल फ्रॉम माय एंड. टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, हैव अ ग्रेट डे अहेड, स्टे सेफ एवरीबॉडी. कल क्लास नहीं होगी, नो, यू विल हैव योर क्लास डेली फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे. टुमारो तोशिबा मैम विल टेक, ठीक है. ओके जी, चले, थैंक यू सो मच, हैव अ ग्रेट डे अहेड, स्टे सेफ. प्लीज लाइक द सेशन अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, शेयर भी कर देंगे, एंड प्लीज डू लेट मी नो इन द कमेंट डाउन कि हाउ यू लाइक द वीडियो, एंड ऑल्सो डू लेट मी नो अबाउट योर फर्दर सजेशंस, ठीक है. ओके, एंडिंग द सेशन ऑन दिस नोट, विल मीट यू ऑल सून, बाय बाय.